हेलो फ्रेंड्स, मैं आप लोगों के लिए ये बेंगल का एक नया देखिए दोस्तों। ये चूड़िया ये हमारी वर्कशॉप का बना हुआ है। देखिए इसमें दो डिज़ाइन है। ये मशीन का कटिंग, ये 5 है, अंदर ये 5 है पूरा। देखिए ये चूड़ी, इसमें दो डिज़ाइन का बड़ा खूबसूरत लगता है। ये 6 करके एक हाथ में यूज़ करता है इस तरह। ये हमारे वर्कशॉप का काम है। आप अभी सारी मेरे को सपोर्ट करिए फ्रेंड, प्लीज़ एवरीवन सपोर्ट मी, सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल। मैं आप लोगों के लिए हर दिन नया नया वीडियो लेके आएगा। थैंक यू एवरीवन, थैंक यू वॉचिंग वीडियो।